आज मैं अपने सुबह सुबह कमरे से बाहर निकल कर देखता हूँ तो यहाँ पर धुंध पड़ी हुई है और रूम में जाकर देखता हूँ वापस तो नीचे पानी ही पानी हो गया है। इसके बाद मैं सोचता हूँ अपना एग्जॉस्ट ऑन कर देता हूँ, इसलिए मैंने एग्जॉस्ट के लिए बोर्ड लिया और बोर्ड लेकर उसमें तार लगाकर एग्जॉस्ट को ऑन कर दिया। तो ये हमारा एग्जॉस्ट ऑन हो गया। ऑन होने के बाद मैं थोड़ी देर सोचने लगता हूँ कि अब क्या किया जाए। तो बाहर देखता हूँ कि हमारी गाय भी ठंड के मारे सिमट चुकी है, इसलिए मैं थोड़ी देर गाय को हाथ लगा कर खेलता हूँ। फिर देखता हूँ कि यहाँ पे तो जाता हूँ बाहर जाने के लिए देखता हूँ तो यहाँ पे तो बहुत भारी भरकम ट्रैक्टर खड़ा हुआ है जिसमें सीमेंट के कट्टे हैं। सीमेंट के कट्टे देखकर मैं उसको पार कर कर निकल जाता हूँ। फिर रास्ते में मिलते हैं हमको श्री हनुमान जी। फिर इनको बाय बोल कर मैं निकल जाता हूँ तालाब की ओर जाने के बाद देखता हूँ तो यहाँ पे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है दूर दूर तक। फिर मुझे भी इसके अंदर ठंड लगती है।